सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में एम्ब्रोडिलियस सिरप, इसका नेम क्या है, कंटेन यानी कि कंपोजिशन एंड इसका यूजेस क्या है, इसके बारे में जानेंगे। नेम एम्ब्रोडिलियस सिरप, कंटेन यानी कि कंपोजिशन, इट कम्बिनेशन ऑफ टू मेडिसिन, जो कि दो मेडिसिन का कम्बिनेशन में बना है। पहला है एम्ब्रोक्सोल एंड दूसरा है साल्बुटामॉल। एम्ब्रोक्सोल एंड साल्बुटामॉल, इन दोनों मिलकर इसका कम्बिनेशन किया जाता है, जो कि बहुत ही अच्छा एक सिरप है, मार्केट में अवेलेबल पाया जाता है। यूज़ इट यूज टू ट्रीटमेंट ऑफ कफ, यानी कि ये एक कफ सिरप है, कफ का ट्रीटमेंट में ज़्यादा यूज़ होता है।